रेगिस्तान के रास्ते दादाजी अपने लिए कुछ ताजी मूली लेकर जा रहे होते हैं। चलते चलते एक मूली उनकी टोकरी से सूखी जमीन पर गिर जाती है। फिर रात को तेज बारिश होती है और उस गिरी हुई मूली को थोड़ी नमी मिलती है। कुछ दिनों में वहाँ एक छोटा सा मूली का पौधा उगाता है। फिर तेज धूप के कारण पौधा सूखने लगता है। तभी एक छोटा सा पांडा वहाँ आता है और अपनी बोतल में बचा थोड़ा सा पानी पौधे पर डाल देता है। धीरे धीरे कुछ महीनों में मूली का पौधा सुंदर और बड़ा बन जाता है। पांडा सोचता है कि वह इसी पौधे की ठंडी छांव में अपनी दोस्त के साथ छोटा सा घर बनाएगा। लेकिन तभी दादाजी अपने पत्नी के लिए पौधा उखाड़कर मूली लेकर चले जाते हैं। टूटे पौधे को देखकर दोनों पांडा रोने लगता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।